ये देखें, ये परिंदा काफ़ी देर से उड़ रहा है और शोर मचा रहा है। ये हमें कुछ बताना चाह रहा है, ये हमें भगाना चाहता है इधर से। मेरे ख्याल में इनके इधर कहीं अंडे पड़े हुए हैं जिन्हें ये बचाना चाह रहा है। उमर, उमर ढूंढो, कहीं इनके अंडे पड़े होंगे। इधर ही हैं कहीं, इधर कहीं पड़े हुए हैं इनके अंडे। इनके अंडे कहीं पड़े होंगे। ओ वो देखो उमर, ये देखो, ये देखो छोटे बच्चे और अंडे ये हैं। ये देखो, ये इसके बच्चे हैं। ये जो ऊपर शोर में आ रही है ना, इसके बच्चे हैं। ये सोए हुए हैं। देखा, देखे ना बच्चे, देखे हैं इसके बच्चे। ये देखो, नहीं हमने इनको लेकर नहीं जाना, इसकी मम्मा रो रही है फिर। ठीक है, वो मम्मा उसने हमें मारना है फिर। देखो कितने प्यारे बच्चे हैं, कितने प्यारे बच्चे हैं। शाबाश, हैंड हैंड करो इस तरह, आपके हैंड के ऊपर रखूं, ये वाला इधर रख दो, इसको पकड़ दे, ये रखा है। इधर देखो, इधर देखो मेरी तरफ, ऊपर कर। है ना इसके बच्चे। इधर देखो मेरी तरफ, कितने प्यारे हैं, प्यारे हैं ना उमर। नहीं, इधर ही रख दो, रो रही हैं वो फिर। अब उन्होंने है ना रोते रहना। अंडा अंडा देख लो, वैसे गिराना नहीं है, इसमें भी बच्चा है, गिराना नहीं है नीचे। ठीक है, इसमें भी इस जैसा बच्चा है इनमें। चलो अब रख के चले जाते, वो रो रही हैं। ठीक है, वो रो रही हैं बेचारी। चलो आ जाओ चले। ये इन्होंने अपना घर बनाया हुआ है। ये हम जा रहे हैं आपके घर से दूर, परेशान ना हो आप। दोनों मियाँ बीवी लगता है, एक ये है, ये ज़मीन पे ही अंडे देते हैं। इधर आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ इधर आ जाओ, इनसे दूर चले जाएं, फिर वो खुश हो जाएंगे।